10 साल से मैं एमजी रोड का ट्रैफिक कंट्रोल करता हूँ। ड्यूटी की वजह से मुझे काफी समय तक ट्रैफिक में रहना पड़ता है। ये खांसी, ये तो पोल्यूशन के साथ आती है ना। लंबे समय तक सांस फूलना, खांसी, बलगम निकलना या सीने में जकड़न से आपको लंग अटैक हो सकता है। बहाने बनाना छोड़िए और आज ही अपने डॉक्टर से बात कीजिए और लंग अटैक से बचिए। लेट्स टॉक लंग अटैक, एन अवेयरनेस इनिशिएटिव बाय सिप्ला।